بسم الله الرحمن الرحيم ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر ألف باء تاء تاء جيم حاء خاء دال ذال راء زاي سين شين صاد ضاد طاء عين غين فاء قاف كاف لام ميم نون هاء واو ياء ياء هذه حروف الهجاء. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا مات الإنسان انقطع عنه عمله إلا من ثلاثة أشياء. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ جب انسان مر جاتا ہے تو اس کا عمل اس سے منقطع ہو جاتا ہے. یہ قاعدہ ہے, اس میں بھی ایکسیپشن ہے سوائے تین چیزوں کے, صدقۃً جاریۃ, صدقہ جاریہ جو اس کے مرنے کے بعد بھی اس کے ساتھ جڑا رہتا ہے, او علم ینتفع بہ, یا ایسا علم جس سے نفع اٹھایا جائے, یا ولدن صالح یدعو لہ, نیک اولاد جو اس کے لیے دعا کرے. تو انسان کے مرنے کے بعد اس کا عمل اس سے ڈسکنیکٹ سوائے ان تین چیزوں کے, اور اس میں جو دوسری چیز ہے اس کے حوالے سے میں خاص آپ کی توجہ چاہوں گا کہ جو الفاظ ہے کہ ایسا علم جس سے نفع اٹھایا جائے. انسان اس دنیا میں علم کے حوالے سے کوئی ایسا کام کر جائے جس سے لوگ اس کے مرنے کے بعد بھی فائدہ اٹھاتے رہے, تو یہ ان تین کیٹیگریز میں سے ایک کیٹیگری ہے. اور اس کا ذکر خاص طور پہ میں نے اس لیے کیا ہے کہ میں نے آپ سے پہلے بھی کہا تھا کہ یہاں پر میں آپ کے سامنے جو کچھ بیان کرتا ہوں یہ ہمارے بزرگوں, ہمارے اساتذہ, ان کی محنت ہے. میں صرف اس کو آپ کے سامنے بیان کرتا ہوں, اور آج بھی خاص طور پہ جو کانسیپٹس ہم پڑھیں گے انشاءاللہ وہ بھی اساتذہ کے سیکھے ہوئے ہی ہیں, وہ خاص طور پہ میں آپ کے سامنے رکھوں گا کہ ان کو میں نے دیکھا یہ کرتے ہوئے, وہ میں آپ کے سامنے بیان کر رہا ہوں. انشاءاللہ تعالیٰ آپ میں سے کچھ لوگ نکلیں گے, اس کو سیکھیں گے اور اس سلسلے کو لے کر جاری کر دیں گے, اور یہ میرے لیے بھی اور آپ کے لیے بھی آخرت میں کامیابی کا ذریعہ بنے گا. اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرمائے. مرکب کی دو اقسام میں سے مرکب ناقص ہم پڑھ رہے ہیں, اور مرکب ناقص میں الحمدللہ تیسری قسم ہماری جاری ہے جو کہ مرکب اضافی ہے. مزید آج انشاءاللہ تعالی ہم کنسٹرکشن لے کے آگے چلیں گے. ہمارے اردو زبان میں کچھ کنسٹرکشنز ایسی ہیں جو سننے میں بظاہر مرکب اضافی نہیں لگتی, کیونکہ ہم نے مرکب اضافی کی ایک پہچان سی بنا لی ہے کہ کا کے کی جیسے الفاظ جو ہے مرکب اضافی میں استعمال ہوتے ہیں. آپ کو اس بات کا بھی اندازہ ہو گیا ہوگا کہ عربی زبان میں کا کے کی کے لیے کوئی لفظ نہیں ہے. آپ نے جو مرکب اضافی بنایا ہے اس میں ہم نے کا کے کی کے لیے کوئی علیحدہ سے لفظ ایڈ نہیں کیا. بس دو اسماء کو عرب اس خاص ترتیب سے لے کر آیا کہ وہ کا کے کی کا مفہوم خود بخود پیدا ہو گیا. اردو زبان کی کچھ کنسٹرکشنز ایسی ہیں جو آپ کو بظاہر دکھنے میں مرکب اضافی نہیں لگیں گی, لیکن عربی زبان میں وہ مرکب اضافی کے طور پہ استعمال ہوتی ہیں. اب یہ ہر زبان کا اپنا اپنا محاورہ ہے, وہ دو تین ایگزامپلز ہیں وہ میں آپ کے سامنے پہلے رکھتا ہوں, پھر انشاءاللہ تعالیٰ آگے چلتے ہیں. ہر چیز, اب یہ آپ کے سامنے ایک اردو کا مرکب ہے, ہر چیز, ہر مسلمان, ہر کتاب. ٹھیک, ہر چیز سے مراد ہے تمام چیزیں, ہر مسلمان سے مراد ہے تمام مسلمان. ٹھیک, ہر کتاب سے مراد ہے تمام کتابیں. آپ کہتے ہیں کہ میں نے
अरबी ज़ुबान में ग्रामर पे लिखी हुई हर किताब पढ़ ली, तो मुराद के आपने तमाम किताबें उस ज़ुबान के समझाने के लिए जो लिखी गई हैं वो पढ़ ली हैं। इल्म की तलब हर मुसलमान पर फ़र्ज है, तो इसका मतलब है तमाम मुसलमानों पर फ़र्ज है। अब ये मुरक्कब आपको उर्दू में बज़ाहिर मुरक्कब इज़ाफ़ी नहीं लग रहा, लेकिन अरबी ज़ुबान में ये मुरक्कब मुरक्कब इज़ाफ़ी के तौर पर इस्तेमाल होता है। तो हर चीज़ की अरबी आपको मिलेगी, कुल्लू शैइन। आप पढ़ते हैं अल्लाह हर चीज पर कादिर है, तो क्या अल्फाज आते हैं, अल्लाहु अला कुल्ली। अब वो कुल्लू हालत जर में जाएगा, कुल्ली बन जाएगा, तो अल्लाहु अला कुल्ली शैइन कदीरुन। तो ये मुरक्कब जो है आपने याद रखना है कि हर चीज़, हर मुसलमान, हर किताब, जब भी ऐसा मैं मुरक्कब बोलूँ तो आपने इसको मुरक्कब इज़ाफ़ी अरबी ज़ुबान के अतबार से ट्रीट करना है। फिर इसी तरह जन्नत वाले, आग वाले, हाथी वाले, इस किस्म की कंस्ट्रक्शन आपके सामने आएंगी। तो जन्नत वाले ये कंस्ट्रक्शन अरबी ज़ुबान में इस्तेमाल होती है, अस्हाबुल जन्नती, अस्हाबुल जन्नती। बिल्कुल देखें मुरक्कब इज़ाफ़ी है, आपका पहला इस्म अलिफ लाम के बगैर है, हल्के इराब के साथ है, साहिबुन की जमा अस्हाबुन अफालुन के वजन पर, तनवीन आती थी मुजाफ की जगह पर इस्तेमाल हुआ, तनवीन हट गई और आपका मुजाफिल है हालत जर में अस्हाबुल जन्नती। इसी तरह आग वाले अस्हाबुन नारी, और हाथी वाले अस्हाबुल फीली। अलम तरा कैफ़ फ़अल रब्बुका बि अस्हाबिल फीली। अब वहाँ पर अस्हाबिल फील इस्तेमाल हुआ है, वो हालत जर कंस्ट्रक्शन इस्तेमाल हुई है, क्यों इस्तेमाल हुई है वो इंशाल्लाह ताला बस दो रोज़ की बात है, वो वजह भी पता चल जाएगी। किसी भी इस्म के हालत जर में जाने की सिर्फ दो वजूहत होती है, एक अल्हम्दुलिल्लाह हम पढ़ चुके हैं मुज़ाफ़िले की जगह पर इस्तेमाल होता है तो हालत जर में होता है, दूसरी वजह इंशाल्लाह ताला हमें परसों पता चलनी शुरू हो जाएगी इंशाल्लाह ताला। दो कंस्ट्रक्शंस होगी। एक और ख़ास चीज़ बताना चाहता हूँ मैं आपको, अरबी ज़ुबान में कुल छः अल्फाज ऐसे हैं कि वो अल्फाज जब मुजाफ इस्तेमाल होकर आते हैं किसी तरकीब में, मुरक्कब इज़ाफ़ी मुजाफ के तौर पर इस्तेमाल होते हैं, तो उनका इराब ज़रा एक मुख्तलिफ तरीके से ज़ाहिर किया जाता है। कुल छः असमा हैं अरबी ज़ुबान में, अब मैं अभी आपको उनका नाम बताकर आपके जहन पे कोई मजीद बोझ नहीं डालना चाहता, हम बिल्कुल आसान तरीके से इसको लेके चलेंगे। टोटल छः असमा है, बस आपने ये जहन में रखना है, छः असमा है जिनको अगर मुरक्कब इज़ाफ़ी में इस्तेमाल किया जाता है तो उनका इराब ख़ास अंदाज से ज़ाहिर किया जाता है। उनमें से चार असमा कुरान मजीद में इस्तेमाल हुए, तो दो का हमें फ़ायदा हो गया, सिर्फ चार असमा हमें देखने होंगे, और वो चार असमा में से तीन असमा तो ऐसे हैं जिनसे आप बाखूबी वाकिफ हैं। एक इस्म है अबुन, बाप को कहते हैं अरबी ज़ुबान में, अबुन। एक इस्म है अखुन, भाई के लिए लफ्ज़ इस्तेमाल होता है, तो ये दो अल्फाज इनसे तो आप बाखूबी वाकिफ हैं, अबुन अखुन। अब जब हम इनकी मुख्तलिफ इराबी हालतें लिखेंगे तो हालत रफ़ा में ये अबुन होगा, हालत नसब में अबन हो जाएगा, ठीक है, सूरह यूसुफ में है लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ अबुन अबन, और हालत जर में इस्तेमाल होगा अबिन, बिल्कुल उसी कायदे के तहत जिस तरह हम करते आए। अखुन वर्ड जो है ये, इसकी हालत नसब अखन इस्तेमाल होगी, ये भी सूरह यूसुफ में इस्तेमाल होगा, अखिन हालत जर होगी। ये तो अस्मा जब मुनफरद इस्तेमाल हो रहे हैं, इंडिविजुअली इस्तेमाल हो रहे हैं, लेकिन जब ये अस्मा मुरक्कब इज़ाफ़ी में इस्तेमाल होंगे, बात हो रही है मुरक्कब इज़ाफ़ी की, तो इन अस्मा का इराब एक मुख्तलिफ तरीके से ज़ाहिर किया जाएगा।
ये मुजाफ के तौर पे इस्तेमाल होंगे तो हालत रफा में अबुन को अबू लिखा जाएगा, अबू। हालत नसब में अबा, कालू या अबाना, ए हमारे अब्बा जान। और हालत जर में लिखा जाएगा इसको अबी। अबुन जब किसी मुरकब इजाफी में मुजाफ की जगह पर इस्तेमाल होगा तो अबू अबा अबी, ठीक, मुजाफ बनकर आएंगे या मुजाफ इलैब बनकर आएंगे तो फिर जो रिक्वायर्ड उसकी हालत है वो इस्तेमाल होगी। यानी किसी कंस्ट्रक्शन में इस्तेमाल होंगे मुरकब इजाफी में तो उनका इराब इस तरीके से हम जाहिर करेंगे, पर नॉर्मली अगर हम उसे इंडिविजुअली देखना चाहेंगे तो वो अबुन अबन और अबिन उसी तरह नॉर्मल तरीके से उनका इराब जाहिर होगा। इसी तरह मुझे उम्मीद है कि आप अखुन का इराब इन तीन सूरतों में जाहिर कर सकते हैं। हाँ जी, अखुन क्या बनेगा? अखू। हालत नसब अखा, हालत जर अखी। यूसुफ अलैहिस्सलाम ने क्या कहा था जब उनसे पूछा गया था, उनके भाइयों ने पूछा, इन्ना का लानता यूसुफ, क्या तुम ही यूसुफ हो? काला अना यूसुफ व हाजा अखी। ठीक है, तो वहाँ अखी एक तरकीब इस्तेमाल हुई है, तो अखू अखा अखी, अबू अबा अबी। जब हम बाप और भाई को किसी मुरक्कब इजाफी तरकीब में इस्तेमाल करना चाहेंगे तो उसका इराब हम इस तरीके से जाहिर करेंगे। एग्जाम्पल्स मैं आपके सामने रखता हूं। जैद का बाप, बाप आपका मुजाफ है और जैद आपका मुजाफिल है, तायुन हो गया। बाप की अरबी हमें पता है अबुन होती है, अभी वोकैबुलरी मैं लिख रहा हूं अबुन, और जैद की अरबी जैदुन। अब अबुन किस जगह पर इस्तेमाल हो रहा है? मुजाफ की जगह पर। अब इसको मैं अबुन नहीं इस्तेमाल करूंगा कि सिर्फ तनवीन हटा दूं और अबू लिख दूं, नहीं, मुझे ये शक्ल लिखनी पड़ेगी क्योंकि हम हर कंस्ट्रक्शन हालत रफा में बना रहे हैं, तो मैं अबू लिखूंगा इसको और जैद मेरा मुजाफिल है, ये हालत जर में चला जाएगा, अबू जैदिन, जैद का बाप। अब इस तरह की जितनी कंस्ट्रक्शंस हैं ये आप ताज़ा कर लें, अबू लहबिन, ठीक, अबू तुराबिन, अबू हामिदिन, ये कंस्ट्रक्शंस जो भी हैं, अबू बकरिन, ये सारी कंस्ट्रक्शन मुरकब इजाफी ही इस्तेमाल होती हैं। तो अबू जैदिन जैद का बाप, और अगर जैद का भाई हो तो अब डायरेक्ट मैं बना रहा हूं अखू जैदिन। क्लियर हो गई जी बात? मैंने आपसे बात की है छह अस्मा की, छह में से चार का मैंने आपको बताया कि मैं आपको यहां पर बताऊंगा, उन चार में से दो जो बिल्कुल सादा से थे वो मैंने आपके सामने रख दिए। एक लफ्ज और है, वो भी आप कुरान मजीद में बहुत दफा पढ़ चुके हैं, जू, वाला के लिए लफ्ज इस्तेमाल होता है। ये आप पढ़ते हैं जुल जलाली वल इकराम, ठीक, जुल जलाली। जू जब ये हालत नसब में इस्तेमाल होता है तो जा बन जाता है, या जल जलाली वल इकराम, और जब ये हालत जर में इस्तेमाल होता है जी बन जाता है, जिल जलाली वल इकराम। तीनों तरीके से इस्तेमाल होता है, जू जा जी, वाला माल वाला, जू मालिन, ठीक, तो ये लफ्ज इस्तेमाल होता है वाला के मानी में। एक लफ्ज और है चौथा जो बहुत कम कुरान मजीद में इस्तेमाल हुआ है, मुंह के लिए लफ्ज इस्तेमाल होता है फमुन, आपका जो माउथ है मुंह, इसके लिए फमुन। ये जब मुजाफ
के तौर पे इस्तेमाल होगा, मुरकब इजाफी में इस्तेमाल होगा, फू फा फी, फू फा फी। इनमें आपने इतना ज़्यादा गौर नहीं करना, तवज्जो नहीं देनी, बस नोट कर लें, आपके नोट्स में ये चीज़ें ऐड हो जाएंगी। कुरान मजीद पढ़ते हैं, जब आपको अरबी की कुछ समझ आने लग जाएगी तो इंशाल्लाह ताला फिर ये कहीं नोट किया हो आपके काम आएगा इंशाल्लाह ताला। फू फा फी बहुत कम इस्तेमाल हुआ कुरान मजीद पे। जू ज़ा ज़ी आपने देखा हुआ है, लेकिन ये अबू अखू ये कसरत से इस्तेमाल हुआ है। तो इन बातों को सामने रखते हुए मैंने आपको कुल्लुन वर्ड के बारे में बताया। कुल्लुन इंडिविजुअली इस्तेमाल होगा तो कुल्लुन कुल्लन कुल्लिन व कुल्लन वाद अल्लाहुल हुस्ना, अल्लाह ने हर एक से अच्छा वादा किया। हालत नसब में इस्तेमाल हुआ सूरतुल हदीद में वो लफ्ज़। जब इंडिविजुअली इस्तेमाल होगा तो कुल्लुन कुल्लन कुल्लिन, लेकिन जब हम इस तरकीब में देखेंगे उसे कि हर चीज़ हर मुसलमान हर किताब, तो वो कंस्ट्रक्शन हम अरबी कंस्ट्रक्शन मुरकब इजाफी ही मानेंगे। ठीक है, हर ज़ुबान का अपना मुहावरा होता है। लाजमी नहीं है कि हर कंस्ट्रक्शन जो उर्दू में मुरकब इजाफी इस्तेमाल हो अरबी में भी मुरकब इजाफी ही इस्तेमाल हो। ठीक, लेकिन ये तर्जुमा जब आप पढ़ेंगे इंशाल्लाह ताला कुरान मजीद का, तो बुज़ुर्गों ने जो तर्जुमे किए हैं उसमें आप, मैंने पहले भी कहा था कि आप अप्रिशिएट कर सकते हैं कि किस बुज़ुर्ग ने हमारे अरबी ग्रामर के कवायद को सामने रखते हुए उसका तर्जुमा किया। क्योंकि हमारे बुज़ुर्गों ने जो कुरान के तर्जुमे किए हैं उन्होंने ये समझ के किए हैं कि कुरान मजीद पढ़ने वाले को अरबी ग्रामर नहीं आती, इसलिए उन्होंने बात समझाने पर जोर दिया। उसमें आपको लाजमी नहीं कि हर तरकीब जो है वो उसी तरीके से मिलेगी कि ये मुरकब इजाफी है तो इसका का के साथ ही तर्जुमा हो, लाजमी नहीं है। ठीक, लेकिन आपको समझ में हो ज़रूर होना चाहिए कि मुरकब इजाफी कंस्ट्रक्शन है, मुरकब तौसीफी कंस्ट्रक्शन है या कोई और कंस्ट्रक्शन है। इसमें अबुन की और अखुन की जमा मैं आपको बताता हूँ, बल्कि इन दो असमा का मैं आपको मुसन्ना भी लिखवा देता हूँ और इनकी जमा भी बता देता हूँ, ठीक है, ताकि पूरा हमारा चार्ट क्लियर हो जाए। अबुन अबन अबिन, ये वाहिद इसमें जब मुसन्ना बनेगा अबवानी, इसका मुसन्ना अबवानी बनता है, और हालत नसब और जर अबवैनी अबवैनी। वो देखें आनी और आइनी वो अपनी जगह मौजूद है। मुसन्ना ऐसा कायदा है जिसका एक्सेप्शन अभी तक सामने नहीं आया। अबुन से अबवानी अबवैनी अबवैनी, और इनकी जमा अफ़आलुन के वजन पे आती है आबाउन, कुल इनकान आबाउकुम, ठीक है, तुम्हारे बाप आबाउन। अब इसकी हालत न समझ, आप मुझे उम्मीद है खुद लिखेंगे, तनवीन आ रही है आबाअन और हालत जर आबाइन। मैंने हालत रस्म में दो ज़बर के बाद अलिफ नहीं डाला, ये पिछली बात जहन में ज़रूर आपके आगे होगी कि मुनसरफ असमा जब हालत नसब में इस्तेमाल होते हैं तो दो ज़बर के बाद एक अलिफ ऐड होता है कायदा, और कायदे का एक्सेप्शन नंबर दो कि जो असमा हमज़ा पर ख़त्म हो, हमज़ा से पहले अलिफ आ जाए तो उनके साथ अलिफ का इजाफा नहीं होता। ये था जी अबुन, उसका मुसन्ना उसकी जमा। अखुन को भी समझ लें, अखवानी अखवैनी, हालत नसब और जर में एक ही बनती है मुसन्ना, इसलिए मैंने वो एक जगह पर लिख दिया अखवानी और अखवैनी। अखुन की जमा कुरान मजीद में भी इस्तेमाल हुई है और दो जमा बनती हैं अखुन की, और दोनों की दोनों जमा मुकसर है। एक बनती है इखवानुन इखवानुन, और दूसरी बनती है
इख्वतुन, इख्वानुन और इख्वतुन, ये दोनों जमा मुकसर है अखुन की, इनकी हालत नसब और जरा आप खुद लिखेंगे इंशाल्लाह ताला। इख्वानन इख्वानिन, क्योंकि तनवीन वाले असमा को हालत नसब जर में इस्तेमाल करना आपको अल्हम्दुलिल्लाह आ गया है। इख्वतन इख्वतिन, कुरान मजीद में कहाँ इस्तेमाल हुई है, कंस्ट्रक्शन आपको मैंने जो एक्सरसाइज दी थी उसमें वो एग्जांपल्स मौजूद हैं। एक कुरान मजीद में इस्तेमाल हुई है कंस्ट्रक्शन सूरह काफ में, लूत अलैहिस्सलाम के भाई, अब के लफ्ज हमें बता रहा है कि भाई जमा, लिहाजा हम इख्वानुन या इख्वातुन में से कोई लफ्ज इस्तेमाल करेंगे। अब चूंकि हमारा टारगेट, हमारा स्कोप कुरान मजीद है, लिहाजा वहाँ पर इख्वानुन का वर्ड इस्तेमाल हुआ है। इख्वानुन जब मुजाफ के तौर पर इस्तेमाल होगा तो अलिफ लाम के बगैर और हल्के राब के साथ, तो शक्ल कुछ यूं होगी, इख्वानु लूतिन। सूरह काफ में अल्फाज है जहाँ कौमों का जिक्र है कि इस कौम ने भी झुटलाया, इस कौम ने भी झुटलाया, इस कौम ने भी झुटलाया, वहाँ पर है इख्वानु लूतिन। फिर सूरह यूसुफ में अल्फाज है कि हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के भाई आए, यहां पर इख्वातुन वर्ड इस्तेमाल हुआ है। इख्वातुन जब मुजाफ के तौर पे इस्तेमाल होगा अलिफ लाम के बगैर हल्के राब के साथ, तो इख्वातु बन गया, और यूसुफ, यूसुफ हमारा गैर मुसरिफ इस्म है, लिहाजा वो हालत जर में जब इस्तेमाल होगा तो जबर के साथ इस्तेमाल होगा। इख्वातु यूसुफा, वजा इख्वातु यूसुफा, और यूसुफ अलैहिस्सलाम के भाई आए तो उन्होंने उन्हें पहचान लिया, यूसुफ ने तो उन्हें पहचान लिया लेकिन वो यूसुफ अलैहिस्सलाम को ना पहचान सके, तो वहाँ पर जो तरकीब इस्तेमाल हुई है वो ये इस्तेमाल हुई है। अब नेक्स्ट टाइम जब भी किसी कंस्ट्रक्शंस में ये चीज़ें आएंगी तो मैं सिर्फ रेफरेंस दूंगा, उस वक्त मैं डिटेल से ये दोबारा नहीं बताऊँगा। नहीं जी, अल्हम्दुलिल्लाह मुरक्कब इजाफी, सादा तरीन मुरक्कब इजाफी हमें बनाना आ गया। यानी अगर मैं आपसे कहूँ कि हामिद का घर एक मुरक्कब इजाफी है, आप इसको कंस्ट्रक्ट करें तो बड़ी आसानी से आप बना लेंगे इसको। बैतु हामिदिन, हामिद का घर। और अगर मैं आपसे कहूं कि घर का दरवाज़ा मुरक्कब इजाफी है, इसको कंस्ट्रक्ट करें तो अभी बड़ी आसानी से बना लेंगे आप। बाबुल बैती, कंस्ट्रक्शन मारफा थी तो मारफा के लिए मैंने मुजाफ इलैह पर अलिफ लाम दाखिल किया, मैंने बाबू बैतिन नहीं कहा, बाबुल बैती अलिफ लाम के साथ इस्तेमाल किया। उस कंस्ट्रक्शन में हमारा जो मुजाफ इलैह था वो था ही मारफा, कंस्ट्रक्शन भी मारफा है, मुजाफ इलैह हामिद वर्ड ही मारफा है, लिहाजा उस पर आपने अलिफ लाम दाखिल नहीं करना। बैतु हामिदिन और बाबुल बैती, ये सादा कंस्ट्रक्शन आपको अल्हम्दुलिल्लाह बनानी आ गई हैं। अब हम एक पेचीदा कंस्ट्रक्शन जो है मुरक्कब इजाफी उसकी तरफ चलने चले। हामिद के घर का दरवाज़ा, अब अगर आप इस कंस्ट्रक्शन को देखें तो ये मुरक्कब इजाफी दर मुरक्कब इजाफी है, यानी दो मुरक्कब इजाफी हैं इसमें, हामिद का घर और घर का दरवाज़ा, उन दोनों को मिला दिया तो कंस्ट्रक्शन बन गई हामिद के घर का दरवाज़ा। अब ये का के की हम उन अल्फाज के एतबार से इस्तेमाल करते हैं, कोई लाजमी नहीं है कि यहाँ पर का ही आना है के ही आना है, वहाँ पहले का था हामिद का घर में, अब जब उस कंस्ट्रक्शन में मुरक्कब इजाफी दर मुरक्कब इजाफी कंस्ट्रक्शन में उसे इस्तेमाल किया तो वो के में चेंज हो गया, हामिद के घर का दरवाज़ा। अब इस किस्म की कंस्ट्रक्शन आपकी आएंगी कुरान मजीद में भी इस्तेमाल होंगी, ये भी हो सकता है कंस्ट्रक्शन लंबी होती जाए। हामिद के घर के दरवाजे का रंग, ठीक, और फिर मजीद भी आगे जा सकती है लेकिन इससे ज़्यादा हम आगे नहीं जाएंगे, ज़्यादा से ज़्यादा
यहाँ पर आपको चार असमा मिलेंगे, इससे ज़्यादा हम नहीं चलेंगे। हामिद के घर का दरवाज़ा। अच्छा, इन दो कंस्ट्रक्शंस को सामने रखते हुए आप ज़रा गौर करें कि उर्दू कंस्ट्रक्शन को सामने रखें, अरबी कंस्ट्रक्शन की बात नहीं मैं कर रहा। हामिद का घर और घर का दरवाज़ा, हामिद की हैसियत उस कंस्ट्रक्शन में क्या है? हामिद आपका मुजाफिल है, उसके बाद घर की हैसियत किसकी है? मुजाफ की। दूसरी कंस्ट्रक्शन में आए, आपके पास जो घर है इस्म, उसकी हैसियत क्या है? मुजाफिल है की। और दरवाजा जो है उसकी हैसियत क्या है? हामिद मुजाफ इलैही है, दरवाज़ा मुजाफ है, और घर जो है उसकी दोनों हैसियतें, दोनों कंस्ट्रक्शन को सामने रखते हुए एक कंस्ट्रक्शन में वो मुजाफ के तौर पे इस्तेमाल हुआ है, दूसरी कंस्ट्रक्शन में वो मुजाफ इलैही के तौर पे इस्तेमाल हुआ है। तो इस किस्म की पेचीदा कंस्ट्रक्शन बनाने का बहुत आसान फार्मूला उस्ताद मोहतरम लुत्फुर्रहमान खान साहब ने बताया था, वही आपके सामने मैं रख देता हूँ। इसमें आप बग़ैर किसी परेशानी के कि आप एक कंस्ट्रक्शन का पहले तर्जुमा करें, फिर दूसरी का करें, फिर उसमें से कॉमन निकालें और ये सारी बातें करें, आप कंस्ट्रक्शन लिखने के बाद तीन तीर चलाने हैं आपने बस। अब एक तीर का इजाफा हो जाएगा, एक तो बिल्कुल उसी तरह जो आपके सिरे वाले असमा हैं, एक तीर जो है वो दरमियान में चल जाएगा। अब देखें आपका दरवाज़ा क्या है? मुजाफ, ये आपको मुजाफ की जगह पर आ जाएगा। आपका हामिद क्या है? मुजाफ है। आपका घर क्या है? मुजाफ है भी है और मुजाफ भी है। अब आपको मुजाफ के कवायद भी मालूम है, मुजाफ है के कवायद भी मालूम है, तो आप सिंपली उन असमा पर वो कवायद लागू करें और कंस्ट्रक्शंस बना लें। वोकैबुलरी आपके पास होनी चाहिए। देखिए मैं आपके सामने रखता हूँ, दरवाजे के लिए बाबुन का वर्ड होता है हमारे पास, घर के लिए बैतुन, और हामिद के लिए हामिदुन। ये आपका मुजाफ है, मुजाफ के लिए जो दो शरायत हैं, अलिफ लाम के बगैर और हल्के राब के साथ, तो इसकी शक्ल क्या बनेगी? इसके बाद आपने मुजाफ इलैह की तरफ आ जाना है, अभी से कुछ नहीं कहना। मुजाफ इलैह के लिए एक ही शर्त है, हालत जर में होता है, तो हामिदुन की हालत जर क्या होगी? हामिदिन। अब जो आपका इस्म बैतुन है, ये मुजाफ इलैह के तौर पे भी इस्तेमाल हुआ है और मुजाफ के तौर पे भी इस्तेमाल हुआ है, इस पर दोनों के कवायद लागू कर देने हैं। यानी इस पर आपने अलिफ लाम भी दाखिल नहीं करना, इसका आपने एराब भी हल्का करना है, इसको हालत जर्मी भी रखना है। अब तीनों कवायद में इस पर लागू करता हूँ, अलिफ लाम दाखिल नहीं किया तो इसकी शक्ल यही रहेगी, अलिफ लाम के बगैर बैतुन, एराब हल्का किया तो बैतु, हालत जर्मे गया तो बैती। ये आपका रिक्वायर्ड वर्ड है, इसको उठाएं और वहां पर पेस्ट कर दें। बाबू बैती हामिदिन, हामिद के घर का दरवाजा। डायरेक्ट कभी भी आपसे कंस्ट्रक्शन नहीं बनेगी, जहन में रखिएगा, आपको एक मर्तबा तो इन तमाम कवायद को सामने रखते हुए उसमें से गुजरना पड़ेगा। अगर आप चाहें कि अभी मैं कंस्ट्रक्शन आपके सामने बोलूं कि अल्लाह के रसूल के साथी आप बना दें फौरी तौर पर, तो फौरी तौर पे नहीं बनेगी आपसे, लेकिन आप इसे बोर्ड पर रखकर करेंगे तो इंशाल्लाह ताला देखिए कि कंस्ट्रक्शन आपके सामने कैसे बनती है। तो ये कंस्ट्रक्शन जो मैंने बोली है ये आपके सामने मैं रखता हूँ, अल्लाह के रसूल के साथी, अल्लाह के रसूल के असहाब। हाँ जी, ये हमारा मुरक्कब इजाफी जो है, ये मुरक्कब इजाफी दर मुरक्कब इजाफी है, जिसे आपके नोट्स में पेचीदा मुरक्कब इजाफी
उनवान के तहत जो है वो नोट कराया गया। तो हम अब पेचीदा मरकब इजाफी अलहम्दुलिल्लाह पढ़ रहे हैं। मैंने आपको बताया था कि अरबी ज़ुबान का दिलचस्प तरीन और कुरान मजीद में और हदीस में कसरत से इस्तेमाल होने वाला मरकब जो है मरकब नाकिस, वो आपको मरकब इजाफी ही मिलेगा। कसरत से आपको कुरान मजीद में मरकब इजाफी मिलेगा। अल्लाह के रसूल के असहाब, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथी। अजीब, आपने अब एक स्टेप और आगे आना है कि मुरकब इजाफी पहचान लिया, फिर मुरकब इजाफी में सादा मुरकब इजाफी है या पेचीदा मुरकब इजाफी है, इसकी तरफ गौर करना है। पेचीदा मुरकब इजाफी है, किसी डिटेल्स में जाने की ज़रूरत नहीं है, सिंपली तीन तीर आपने चलाने हैं। आपका मुजाफ, आपका मुजाफिल है, आपका दरमियान वाला इसम जो है वो मुजाफ इलैह भी है और मुजाफ भी है। अब सिर्फ आपको कैपिटली मालूम होनी चाहिए। साथी साहिबुन कहते हैं और साहिबुन की जमा असहाबुन। रसूल की अरबी रसूलुन अल्लाह। मुजाफ और मुजाफ के कवायद अप्लाई कर दें। अलिफ लाम के बगैर और हल्के राब के साथ क्या शक्ल बनेगी? अस्हाबु। मुजाफ इलैह पर आए, दरमियान वाले को अभी नहीं, उसको एंड पे करना है हमने। अल्लाहु इस्म जो है इसकी हालत जर क्या होगी? अल्लाह ही। रसूलुन वर्ड अलिफ लाम के बगैर रसूलुन, हल्के राब के साथ रसूलु और हालत जर में रसूली। अस्हाबु रसूलिल्लाह, अल्लाह के रसूल के साथी। अरबी कंस्ट्रक्शन में जब आप तर्जुमा करेंगे तो यहां से शुरू हो जाएगा, अल्लाह के रसूल के साथी। उर्दू और अरबी कंस्ट्रक्शन मुख्तलिफ है, कॉन्सेप्ट आपका अल्हम्दुलिल्लाह क्लियर होगा उर्दू से अरबी बनाते हुए, तो इसलिए आप इसको आपने पक्का करना है। मौत की याद की कसरत, मौत की याद की कसरत, ये आपका मुरकब इजाफी, पेचीदा मुरकब इजाफी। आपने तीर लगा लिए, मुजाफ मुजाफ इलैह सब कुछ लिख लिया, वोकैबुलरी आपके पास होनी चाहिए। कसरत की अरबी होती है कसरतुन, क्योंकि मैं अपने वादे पर कायम हूँ, उर्दू में आपको मैं अरबी पढ़ाऊँगा। याद हम कहते हैं अल्लाह का जिक्र करना, और मौत की अरबी मौतुन। अब ये मौत वो वाली मौत है, एक तो आम भी मौत पड़ती है ना इंसान को, आम मुहावरा कहा जाता है कि इतना काम करते हो मौत पड़ती है, ये वो मौत मुराद नहीं, ये वो वाली मौत है। तो इसका मतलब यहाँ मौत मारफा है, ठीक। तो ये कंस्ट्रक्शन आपकी मारफा है, पेचीदा मुरकब इजाफी में मारफा कंस्ट्रक्शन का आपको ये मुजाफ इलैह जो आपका इसी से पता चलेगा, क्योंकि हम इसी से फैसला करते आए हैं। ये जो दरमियान वाला इसमें, इसमें तो हम अलिफ लाम दाखिल कर ही नहीं सकते, ठीक। तो ये हमें बताएगा कंस्ट्रक्शन, ये मारफा कंस्ट्रक्शन है, लिहाजा इस पर हम अलिफ लाम दाखिल करेंगे। लीजिए अब हम अप्लाई करते हैं अलिफ लाम और हल्के राब के साथ कसरतु मुजाफिल है आपका, इस पर अलिफ लाम दाखिल करने के बाद अल मौती, ठीक हो गया, मौतुन मौतन मौतिन, अलिफ लाम दाखिल किया तो अल मौती बन गया। जिक्रुन अलिफ लाम के बगैर जिक्रुन, हल्के राब के साथ जिक्रु हालत जर में जिक्री। हमजतुल वसल है अल मौत का, माकबल मिलाकर पढ़ेंगे तो लिखने में रहेगा, पढ़ने में नहीं आएगा, ये कायदा हमेशा दोहराया जाता रहेगा। तो कंस्ट्रक्शन बन गई आपकी कसरतु जिक्रिल मौती, मौत की याद की कसरत। एक कंस्ट्रक्शन आपने बनाई हुई है, आपको याद होगा, सादा मुरकब इजाफी, कुरान की तिलावत, वो क्या बनती है?
कुरान की तिलावत डायरेक्ट बना रहा हूँ, तिलावतुल कुरानी, तिलावतुल कुरानी। नबी सुन की एक हदीस मिलती है कि आप सुन ने फरमाया कि इन्ना हाज़िहिल कुलूबा, हाज़िहिल कुलूबा, पहचाने कौन सा मुरक्कब है? हाज़ी हिल कुलूबा मुरक्कब इशारी। अच्छा ज़रा गौर करें, बात कोई शुरू होती है चली जाती है कहीं कहीं, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह कवायद हमारे पक्के होते जाएंगे। आपका ये इशारा है, ये मुशारुन लै, आपका मुशारुन लै आप देख रहे हैं कि कलबुन की जमा है कुलूबुन, और जमा मुकसर है, जमा मुकसर है ना, मुजक्कर की जमा मुकसर है, उसके लिए इशारा हमने पढ़ा था लास्ट पॉइंट मुरक्कब इशारी में कि उसके लिए वाहिद मोनस इशारा आ सकता है, लिहाजा उसके लिए आपने देखा कि हाजी हिल कुलूबा इस्तेमाल हुआ है। और कंस्ट्रक्शन रफा में है, नसब में है, जर में है, उसका पता कहाँ से चलेगा? मुशारुन लै से, क्योंकि अस्मा इशारा वाहिद के और जमा के तो मबनी अस्मा इशारा है। हाँ जी, अल कुलूबा कौन सी राबी हालत है? नसब, माशाल्लाह। तो ये कंस्ट्रक्शन हालत नसब में इस्तेमाल हुई है उसे। तो आप सुन के अल्फाज हैं, इन्ना हाजी हिल कुलूबा तस्दऊ, बेशक इन दिलों को भी जंग लग जाते हैं। कमा यस्लउल हदीदु इज़ा असाबहुल मा, जैसे कि लोहे को जंग लगता है जब उस पर पानी पड़ता है। अब सहाबा का सवाल सुनिएगा आगे से, सहाबा ने ये नहीं पूछा कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दिलों को जंग कैसे लग जाते हैं या उनकी शक्ल कैसी हो जाएगी। सवाल बड़ा खूबसूरत सवाल था, ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस जंग को दूर करने का तरीका क्या है? तो नबी ने फरमाया, कसरतु जिक्रिल मौती व तिलावतुल कुरान, मौत की याद की कसरत और कुरान की तिलावत। हकीकत है कि अगर इंसान को मौत याद रहे, और यहां पर मौत की याद की कसरत से मुराद हमेशा मैं ये कहता हूं कि ये नहीं रहा कि आप मौत की तस्बीह जो है वो करें कि सुबह एक हर नमाज के बाद एक तस्बीह मौत, नो, यहाँ मौत की याद की कसरत से मुराद है आपको ज़िंदगी के हर शोबे में, चाहे इंफरादी हो चाहे इज्तिमाई, कोई शोबा भी हो उसमें आपके जहन में हर वक्त ये बात रहनी चाहिए कि मैंने मरना है। जब आप इस बात को याद रखेंगे तो आपका तर्ज अमल इंतहाई मुख्तलिफ होगा, क्योंकि आप ये सब कुछ जो देखते हैं अपने गिर्द उसका अगर आप नतीजा निकालें ना, और अक्सर हमें मिसाल भी देते हैं कि यार लगता है इसने मरना नहीं है, ठीक है, वो क्या होता है, मरना भूल गया ये शख्स, मौत याद नहीं रहती इंसान को। जब मौत याद नहीं रहती तो इंसान जो है वो बहुत कुछ कर लेता है, वो मौत की याद की कसरत होगी और फिर कुरान मजीद की तिलावत। अगर उसको भी आप ज़रा गौर करें तो कुरान मजीद का कोई सफ़ा ऐसा नहीं है जिसमें आपको आखरत का तस्करा ना मिले। मौत से मुराद क्या है? एक मुसलमान के लिए मौत का तस्वुर और है कि उसने मरना है और फिर मरकर दोबारा जिंदा होना है और अल्लाह के सामने पेश होना है और अपने अमाल का जवाब देना है। ये मुसलमान की मौत का एक कॉन्सेप्ट है, ठीक, यानी अब तो घबरा के कहते हैं कि मर जाएंगे, मर के भी चैन ना पाया तो कितना तो असल तो बात की बात है ना। कुरान मजीद का कोई सवाब खोल के देख लें आपको डायरेक्टली या इनडायरेक्टली, तो ये आखरत का यकीन जितना पक्का होगा, ये कॉन्सेप्ट जितना मजबूत होगा, आप यकीन मानिए आपका अमल उतना सीधा होगा। बड़े खूबसूरत अल्फाज हैं, कसरत जिक्रिल मौती व तिलावतुल कुरानी। इसको एक और इराब के साथ भी पढ़ा गया, कसरत ज़िक्रिल मौती व तिलावतिल कुरानी। और वो भी आपके लिए टेक्निकल सी बात बताता चलूँ कि अगर हम इसको हालत जर में पढ़ेंगे तिलावत को, तो ये तिलावत, ये कंस्ट्रक्शन अटैच हो जाएगी कसरत के साथ, यानी कसरत ज़िक्रिल मौती व तिलावतिल कुरानी, यानी मौत की याद और कुरान की तिलावत की कसरत, उसमें कसरत दोनों के साथ हो जाएगी फिर अटैच।
अगर आप इसको इस तरह ही पढ़ेंगे तो इसमें कसरत सिर्फ मौत की याद की होगी और कुरान की तिलावत एक अलहदा कंस्ट्रक्शन है। ये एक टेक्निकल सा इसमें पॉइंट था, पर उसमें ज़्यादा वजन है कि कसरत दोनों के साथ अटैच हो तो ज़्यादा एक वजन पड़ता है कि कसरत ज़िक्र मौत व तिलावत कुरान। आदम के बेटे के दोनों पांव, एक मरकब इजाफी पेचीदा मरकब इजाफी है, तो हमारा मुजाफ जो है वह दो पांव है, दो पांव के लिए एक पांव की अरबी आपको आनी चाहिए। पांव हम कहते हैं कदम बढ़ाओ, ठीक है, कदम कदम उन वर्ड जो है वो इसलिए इस्तेमाल होता है, तो कदम उन एक और दो अगर हो तो कदम आनी। बेटे की अरबी इब्नुन, आदम की अरबी आदम। उर्दू में हम मद के साथ लिखते हैं आदम को, अरबी जुबान में उसको खड़ी जबर के साथ लिखा जाता है, एक ही बात है। हाँ जी, कदमानी इब्रुन और आदम वोकैबुलरी होगी। मुजाफ़र मुजाफ के कवायद अप्लाई करें, अलिफ लाम के बगैर कदमानी एराब हल्का होगा तो मुसना कैटेगरी है, नून ड्रॉप हो जाएगा कदमा। आदम की इराबी हालत, हालत जर में क्या होगी? आदमा। इब्नुन वर्ड दोनों की कवायद अप्लाई करें, अलिफ लाम के बगैर इब्नुन, हल्के राव के साथ इब्नु, हालत जर में इब्नी। कंस्ट्रक्शन आप पढ़ेंगे तो पढ़ी जाएगी कदमा इब्नी आदमा, लेकिन जुबान में आपका फ्लो डिस्टर्ब हो रहा है। कदमा पे आप जरा वक्फ करते हैं फिर इब्नी आदमा, तो एक दिलचस्प बात बताऊं तो फ्लो बिल्कुल आपका बरकरार हो जाएगा। इब्नुन वर्ड जो है इस इस्म का हमजा हमजातुल वसल है, इब्नुन इस्म का हमजा हमजातुल वसल है। हमजातुल वसल जब हो तो क्या होता है? जब आप पीछे से मिलाकर पढ़ते हैं तो हमजा अलिफ की सूरत में लिखा रह जाता है, पढ़ने में नहीं आता। तो अब देखें आपका फ्लो भी कायम हो गया। कदम अबनी आदम, आदम के बेटे के दोनों पाँव। क्या आप सबने फरमाया कि ला तजूलू कदम अबनी आदम, आदम के बेटे के दोनों पाँव हिलेंगे नहीं। यौमल कयामती, कयामत के दिन। हत्ता युस अलान खमसिन, यहाँ तक कि उससे पांच चीज़ों के बारे में पूछ नहीं लिया जाएगा। ला तजूलू कदम अबनी आदम, एक कंस्ट्रक्शन इस्तेमाल हुई है। यौमल कयामती हत्ता युस अलान खमसिन, पहला सवाल होगा अन उमरी ही फी माफना, उसकी उम्र के बारे में पूछा जाएगा कि वो कहाँ लगाई, तुम्हें उम्र दी थी 20 साल से लेकर 80 साल 100 साल तक हमने तुम्हें ज़िंदगी में उम्र दी थी, क्या किया उसका। व अन शबाबी ही फीमा अफना, उसकी जवानी के बारे में ख़ास सवाल होगा कि वो उम्र कहाँ लगा कर आए। एक तो पूरा उम्र के बारे में, फिर जवानी के बारे में ख़ास तौर पे। इंसान बहुत कुछ कर लेता है जवान होता है, कवा मजबूत होते हैं, जज्बा जोश, ठीक, यानी बुढ़ापे में तो मस्जिद तक जाना जो है मुश्किल होता है, जवानी में तो इंसान गुलाम अहमदाबाद से कुरान अकेडमी तक भी आ सकता है। जवानी के बारे में पूछा जाएगा अन शबाब ही फीमा अफना, वो कहाँ लगाई। फिर तीसरा सवाल व अम माली ही, माल के बारे में पूछा जाएगा कि मिन ऐनक तसबहू, उसको कमाया कहाँ से, जरिया आमदनी क्या था, हलाल था या बस माल ही माल चाहिए। आप सुन की एक हदीस और भी है, आप सुन फरमाया कि एक ज़माना ऐसा आएगा कि इंसान इस बात की फिक्र नहीं करेगा कि क्या जो वो कमा रहा है वो हलाल है या हराम है, बस जोर होगा कमाई पर कि माल आना चाहिए। तो माल के बारे में तीसरा सवाल होगा कि कमाया कहाँ से। फिर चौथा सवाल होगा अगर कमाया हलाल से भी था तो फी मा अनफका हो, उसको खर्च कहाँ पर किया। एक एक पर
घंटों बात हो सकती है। और फिर आखिरी सवाल, बहुत अहम सवाल, माजा आमिला फीमा आलिमा, क्या अमल किया उस पर जो इल्म हासिल किया। अब इसका मतलब ये नहीं है कि इल्म हासिल करना जो है ये खतरनाक है, बहुत मुफीद है। और यहाँ पर इल्म ख़ास तौर पे कोई लंबे चौड़े उलूम की बात नहीं है। देखें, हर इंसान को जो कुछ मालूम होता है वो उसका इल्म है। मुझे आप बताएं, आप में से क्या किसी को नहीं मालूम कि हम में से हर एक पर 5 वक्त की नमाज जो है वो फ़र्ज़ है? सबको मालूम है, जो पढ़ता है उसे भी मालूम है, जो नहीं पढ़ता उसे भी मालूम है। कभी वो इस बात का इनकार नहीं करेगा कि नहीं, नमाज फ़र्ज़ नहीं है। क्या हमें से किसी को नहीं मालूम कि झूठ नहीं बोलना चाहिए, किसी को धोखा नहीं देना चाहिए, अमानत में ख़यानत नहीं करनी चाहिए? ये सब बातें किसी को नहीं मालूम? सबको मालूम। तो इन बातों के हवाले से सोचें, माजा आमिला फीमा आलिमा, क्या अमल किया जो इल्म हासिल किया था, जो मालूम था। तो ये बातें आपके सामने मैं इसलिए करता हूँ कि मैं यहाँ पर खड़े होकर अपना जायज़ा लूँ और आप वहाँ पर बैठे हुए अपना जायज़ा लें। जब हम एक दूसरे का जायज़ा लेना शुरू कर देते हैं तो फिर बात आगे नहीं चलती। आप मुझे देखेंगे, मैं आपको देखूँगा, तो ऐसे ही चलता रहेगा सिलसिला। लेकिन जब मैं अपने आप को देखूँगा, आप अपने आप को देखेंगे, तो बेहतरी की उम्मीद जो है वो पैदा हो सकती है। अल्लाह ताला अमल करने की तौफीक अता फरमाए। जी, पेचीदा मरकब इजाफी, इसमें एक कंस्ट्रक्शन, आखिरी कंस्ट्रक्शन, जो कि एग्जांपल तो पेचीदा की ही बनती है, लेकिन हम उसको मुनफरद कंस्ट्रक्शन के तौर पे इस्तेमाल करते हैं और फिर इस क्लास का इख्तिताम करते हैं। अबू लहब के दोनों हाथ, मैंने आपको बताया कि अबू लहब, अबू बकर, अबू तुराब, अबू जहल, ये सारी कंस्ट्रक्शन मुरकब इजाफी कंस्ट्रक्शन ही है। बजाय इसके कि हम इसको अलहदा अलहदा ट्रीट करें कि अबू मुजाफ है, लहब मुजाफ है, हम इसको एक ही मान लेते हैं और इसको कंस्ट्रक्ट करते हैं। हमारा दोनों हाथ, वहाँ दोनों पाँव थे, यहाँ दोनों हाथ हो गए। एक हाथ होता है यदुन, दो हाथ क्या होंगे? यदानी। और अबू लहब की अरबी क्या है? अबू लहब है, अबू लहब की अरबी अबू लहब है। ठीक, अब उसका इस्तेमाल जिस कंस्ट्रक्शन में होगा वो हम देखेंगे कि किस तौर पे हो रहा है। यदानी मुजाफ है आपका, अलिफ लाम के बगैर हल्के अराब के साथ क्या बन जाएगा? यदा। अबू लहबिन मुजाफ इलैह की जगह पे इस्तेमाल हो रहा है, हालत जर चाहिए इसकी। अबू हालत जर में क्या इस्तेमाल होता है? अभी, अभी मैंने आपको बताया था, अबू अबा अभी। लहबिन ने तो जर में ही रहना है क्योंकि एक कंस्ट्रक्शन इट सेल्फ मुरकब इजाफी कंस्ट्रक्शन है। ठीक, तो हम सिर्फ मुजाफ को देखेंगे, अबू से बन जाएगा अभी। आपकी सूरत लहब में क्या अल्फाज है? तब्बत यदा अभी लहब, अबू लहब के दोनों हाथ टूट जाए। उर्दू में तर्जुमा हम अबू लहब भी करेंगे, ठीक है, अभी लहब नहीं बल्कि अबू लहब करेंगे। अरबी कंस्ट्रक्शन में ये अभी इस्तेमाल हुआ। तो ये हमारी पेचीदा मुरकब इजाफी कंस्ट्रक्शन थी। इंशाल्लाह ताला कल मज़ीद हम इसमें इजाफा करेंगे। सुभानकल्लाहुम्मा वबिहम्दिका, नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता, नस्तग़फिरुका वनतूबु इलैक।